हेलो मुनेश्वर जी, आपके चाहने वाले आपको बहुत देर से कॉल कर रहे हैं और आपसे बात करना चाहते हैं, तो कृपया करके आप फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। मुनेश्वर जी, आप कहाँ पे बिजी हैं? कॉल पे ध्यान दीजिए और ओनली 1 मिनट का समय निकाल लीजिए। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है किसी को आपसे, पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है, तो कृपया करके जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कीजिए मुनेश्वर जी, वरना फ़ोन कट जाएगा। प्लीज़ पिक अप द कॉल।